इंट्रोड्यूसिंग DMR मिनी वॉश, भारत का सबसे पहला पोर्टेबल वॉशिंग मशीन। डेमोन्स्ट्रेशन। मशीन के प्लग को सॉकेट में लगाएं। इनलेट पाइप के एक सिरे को नल से जोड़ें और दूसरे सिरे को मशीन से जोड़ दें। मशीन में पानी को निर्धारित लेवल तक भर दें। जितने कपड़े धोने हो उस हिसाब से वॉशिंग पाउडर को टब में डालें। बेहतरीन रिजल्ट्स के लिए एक अच्छा और ब्रांडेड पाउडर यूज करें। कपड़ों को मशीन टब में अच्छे तरीके से भिगो दें। DMR मिनी वॉश एक बार में 5 से 6 कपड़ों की धुलाई कर देता है। वॉशिंग टाइमर को 15 मिनट सेट करके मशीन को चालू कर दें। आउटलेट पाइप के द्वारा मशीन का सारा पानी निकाल दें। इस बात का खास ख्याल रखें कि मशीन का सारा पानी ड्रेन हो जाए। साबुन के झाग को निकालने के लिए स्वच्छ पानी के द्वारा वॉशिंग प्रोसेस दोहराएं। मशीन से कपड़े निकालकर पूरा पानी ड्रेन कर लें। स्पिन बास्केट को मशीन में अटैच करें और स्पिन बास्केट में 2 से 3 कपड़े डालें। ध्यान रखें, स्पिन बास्केट में डाले जाने वाले कपड़े समान तरीके से रखे जाए और स्पिन बास्केट का कवर लगा दें। स्पिन टाइमर को 6 मिनट तक सेट कीजिए। विविध कपड़ों के हिसाब से स्पिन टाइम बदल भी सकता है। कपड़ों को मशीन से निकालकर सूखने के लिए डाल दें। हमारे कुछ अन्य प्रोडक्ट्स DMR 30 1208 ब्लू, रेड, पिंक, DMR 46 1218 ब्लू, ग्रीन, येलो, DMR 46 1298S ब्लू, पिंक, DMR 70 1298S ब्लू, पर्पल और DMR 6 kg फुल्ली ऑटोमेटिक। अधिक जानकारी के लिए www.dmr-india.com इस वेबसाइट पे हमें संपर्क करें।